हाँ तो छोड़ दे। बंद कर। रेस दे। ठीक है, बंद करके फिर सलम मार। ठीक है। अच्छा जेड़ा पहले दूए गेयर च मसला कर दिया ना, पहला गेयर चेंज करो, दूआ गेयर चेंज करो, गड्डी मिसिंग कर दी है। 100% इन्हां कोयलों का नुक्स होंदा है जी है। बूट स्पार्क कर दें जिन्होंने वजह गड्डी पहले दूए गेयर च मिसिंग कर दी है, इसका भी यही मसला आया।